हेलो दोस्तों। तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि फ़ोन के अंदर रिंगटोन कैसे सेट करें। तो सबसे पहले आपको अपनी फ़ोन की सेटिंग को ओपन कर लेना है। ओपन करते ही नीचे यहाँ पे स्क्रॉल करके यहाँ पे नीचे आना है, साउंड वाइब्रेटर। यहाँ पे क्लिक यहाँ पे क्लिक करते ही आपको नीचे आकर यहाँ पे क्लिक करना है, फ़ोन रिंगटोन। तो यहाँ पे आते ही आपको अपने मनपसंद की रिंगटोन सेट कर सकते हैं और यहाँ से ऊपर क्लिक करके गैलरी के अंदर से भी रिंगटोन सेट कर सकते हैं।